साथ भी लगाओ, इनके साथ बाइक। यार ये बहुत आगे की चीज़ है ये इनसे ही नहीं पकड़े जाते। सारी बन रही है, तुम्हें फेमस करूंगा मैं। सारे व्लॉग्स देखे हैं। उस पुल का तो पता है जिधर से पानी लगता है। कैसे भाई? अल्हम्दुलिल्लाह। सुनाए आज अकेले ही? हाँ अकेले ही। इंशाल्लाह ये भी लेना है। ये एम पैकेज है ना आपका? हाँ एम पैकेज है। हाँ एम पैकेज है। कौन सा मॉडल? ये है 21। अच्छा 21। माशाल्लाह बहुत प्यारा है। मैं बस हफ्ते को ही, मतलब आज हफ्ते है तो हफ्ते को सुबह बाइक निकालता हूँ। आज तो नहीं निकाल सके जी, आज तो बंद है ना। हाँ, उसके बाद बस वापसी पे जिम। वीकडेज़ में तो भाई कोई सीन नहीं निकालना, वीकडेज़ तो बहुत बिजी जाते हैं। वीकेंड का ये है कि हफ्ते का दिन यूँ से होता है हम लोगों का, मतलब एक किस्म का फिक्स है, हफ्ते को निकलते हैं सुबह सुबह। यहाँ पे मैं बाइक निकालते ही नहीं हूँ। अच्छा वो कल मरी गए हैं। एग्जॉस्ट कौन सा है आपका? ये ऑस्टिन का लगा था। अच्छा तो मिट गया ऊपर से? हाँ ये पता नहीं क्या सीन है इसका। 2-3 होता है, एक टैग लगा हुआ आता है, एक इसी पे ही फिक्स लिखा होता है। ये देखो सही, बड़ी अच्छी साउंड थी। आप सुनाओ भी क्या एक्टिविटीज़? और अभी यही वीकेंड पे ही अब निकालता हूँ, यही दोस्तों के साथ कभी शूट कर लिया, कभी राइड कर ली इधर ही। तो उसके अलावा क्या काम शाम? अब तो भाई लाइफ का वो फेज़ आ गया कि बस काम ही होता है। वीकेंड भी ऐसे निकलता है, पता भी नहीं चलता। ये तो सही बात है। वो धूप इतनी ज़्यादा हो जाती है इस टाइम। आजकल यही वाला एक ही टाइम बचता है। ये आपका वो फ्लिप वाला है या इधर ही फिक्स्ड है? क्या चीज़? ऊपर आती है ये प्लेट या फिक्स्ड है? नहीं ये फिक्स है यार। अच्छा एक मैंने देखी है इसी तरह, थोड़ी हाइट हो जाती है और एक निकलती है ऊपर। बाकी मुल्कों में चलती है, यहाँ पे तो चाहे आप जोन सी भी प्लेट लगवा लो, बेशक आपने पीछे वो फुल साइज वाली जैनल लगवाई हुई है, कोई सीन लॉन्च कंट्रोल कर सभी मूड में आए हुए आज। सही है। यहाँ पे बहुत आते हैं देख के। उस दिन यहाँ पे हम खड़े हुए हैं, वो एक बंदा बिजली पे आ रहा है इधर 1 to 5 सेंटी पे। इधर बहुत करते हैं। स्टैचू के ऊपर किए कभी? ऊपर वाली एक दफ़ा वो दोस्त है, आप शायद जानते हैं, उसका पेज है वो मोटो फिल्म अली। नहीं वो नहीं देखा। कभी ना कभी वीडियो तो उसके सामने आई ही होगी। वो आया था उस पे, नेट ही नहीं। हाँ इनको तो मैं जानता हूँ। हाँ यार मोटो फिल्म इसके साथ में आया था एक दफ़ा स्टैचू पे भी बहुत गंद है। ये वाले बम्प्स बीच में लगाए हुए हैं, तो रोड उल्टी नीची हो जाती है एकदम, आपका बैलेंस आगे पीछे हो जाता है। ये भी है। इनसे मैं एक दफ़ा हाल ही मिला था जब मेरे पास R6 था, और एक और मेरा दोस्त था वो 636 वाला, तो ये भी अपने 636 पे आए थे ब्लैक वाले पे। उसके बाद तो उनका वो बाइक सेल हो गया था ना, ब्लैक वाला। हाँ तब उसके साथ हम दोनों ने साथ ही लिया था ना, उसने ब्लैक लिया था, मैंने वाइट लिया था। अच्छा तो उसने अपना ब्लैक दे के मुझसे वाइट ले लिया था, तो अभी उसके पास वाइट ही है। वाइट 636 उसने वो किया हुआ रैप किया हुआ। सही, अच्छी मशीन है उनका। तो मोटो जीपी का फुल सिस्टम था ना शायद, या एग्जॉस्ट था वाली? उसका फुल सिस्टम नहीं था, उसका जेन्युइन मोटो जीपी का एग्जॉस्ट था, वो बहुत मजे का। अच्छा एग्जॉस्ट था। वो उससे निकाल के उसने इसमें लगा दिया था, इस वाले में। अच्छा क्विक शिफ्ट लगा हुआ था, वो भी निकाल के लगा दिया था। इसमें आता था? नहीं लगवाया। लग तो सब कुछ जाता है भाई। अच्छा ठीक है, इसमें लाजमी है भाई। मैंने बीच में पॉज लिया था, अच्छा खासा वेट शेट भी हो गया था। तो अब तो मैं लाजमी जाता हूँ डेली काम से, हालांकि मैं उठ के जाता हूँ। वही सीन है। मैंने भी अभी मैं वही देखने में लगा था क्या सेटिंग बनाऊँ, पहले वापस जाऊँ, उसके बाद मैंने कहा नहीं भी बैग उठाता हूँ, वहाँ से मिल के गपशप लगा के वहाँ से निकल जाऊँगा। सही। अभी जिम जाएंगे? हाँ मैं जाता हूँ फिटनेस 7।
वो स्टैचू के सामने वाली? स्टैचू के सामने नहीं, फूड स्ट्रीट वाला लेन है ना। जी। ठीक है, वो टैटो के स्टॉप पे। अच्छा। मज़े का सुकून वाला जिम है। अच्छा, सही। बाइक में कोई मसला तो नहीं आता कि नीचे खड़ा करके? नहीं, नीचे गार्ड बैठा होता है, गार्ड के बिल्कुल पास में लगा के जाता हूँ, उससे कहता हूँ भाई देखो। सही। क्योंकि आवाम तो आती है, आप आते हैं जिम में जी। सामने शीशे लगे हुए हैं, लोग देखने के लिए भी ना, अच्छा जी ये बाइक है, वो अच्छा यूँ वो खुदे भाई। लगा के देखते हैं। ये भी सही था। भाई ये क्या सीन है, तुम लोगों का देखना सही से देख लो। सही में मैं एक दफ़ा वो ऑटो शो में ले गया था HSE के। अच्छा, ऑटो शो वाली कसम से जलालत है। अपने भी बॉयज़ गए थे एक दफ़ा, बहुत उन्होंने कहा था, मैंने कहा नहीं भाई जलालत वाला सही सीन। बात है ना। गए फर्स्ट पे मेरा लग गया, हर बंदा आके पिक्चर उसी बाइक पे बना रहा है, बैठ के ऊपर टांगे इतनी उस दिन टांगे लगी है ना टेल पे। भाई अब हम जाते हैं वहाँ पे चाय खाना है, पे नीचे आ जाती है आवाम, हाँ जी हम बैठ जाए, बंदा कितनों को ना कहे, जी। कसम से बहुत आवाम आती है। सही में। क्योंकि असल में कुछ लोग ऐसे बैठते हैं, इसकी भी हालांकि ये मैंने यहाँ से बहुत दफ़ा साफ़ की है, टांग सही से उठाते नहीं है, टांग यहाँ से वो लगती है। लेके आगे बैठ जाते हैं। सही बात है, पक्की लगती है। कौन सा मॉडल है आपका? मेरा 10 मॉडल। मैं वो ढूंढ रहा था, तकरीबन 12, 13 या 12 वाले मेरे भाई को ज़्यादा पसंद है, वाइट और रेड वाली। फिर वो कलर स्कीम में कोई साफ़ ही नहीं मिला था, तो ये मुझे मिला था, ये मैं उसी टाइम टोकन दे के आया था। मैंने इससे पहले वो 17 था, वो सेल किया था जी। वो इसका। वाइट ये एग्जॉस्ट निकलवा के इसको एक दफ़ा लगवाओ ना, ये बिल्कुल साफ़ हो जाएगा नीचे से। ये साफ़ कराया था मैंने, फिर 2-3 महीने पहले सारा कराया था, बट फिर गंदा हो गया ये। ना और इसमें वो कहते हैं क्रोमिंग अगर आप कराएंगे भी ना, वो भी गंदी होगी। वो कहते हैं फ़ायदा कोई नहीं है, 15,000 आप लगाते रहे हैं कुछ इस तरह। तो कहते हैं इसी तरह चलने दें फिर। जो सब कुछ इसमें वो उसमें भी है। जी। मेरी ग्रिप ना बहुत चिपकी हुई है, इस पर पहले कवर लगे हुए थे पर वो उतर ही गए थे कवर। थर्ड लोग है उसकी तो बिल्कुल मक्खन है, इलेक्ट्रॉनिक है उसकी, सही। वो तो बहुत मज़े की है। आपने भी खाली मॉडल अपग्रेड ही इसी में किया? मुझ में असल में बंदा एक फिक्स हो गया था, दोस्त ही था कि भाई बाइक दे बाइक दे बाइक दे, तो वो फिक्स हो गया। मैंने कहा चलो मैं भी देख लेता हूँ, तो इसके अलावा ऑप्शन बस पीछे ये बचता है, तो उठा लिया ये। ऑप्शन तो इस प्राइस ब्रैकेट में तो बहुत ऑप्शन होंगे आपके पास। नहीं, दो ही है, या H2 बनता है या ये बनता है। H2 पे क्यों नहीं किया आप? वो मुझे नहीं पता। अच्छा, मेरे भाई को भी नहीं पसंद, मुझे तो इतना पसंद है। H2 भाई सीधा सीधा चलाने के लिए अच्छा है, बाकी लीनिंग नहीं होती इस पर? चलाया नहीं है कभी, अच्छा। लेकिन सुना है कि कंफर्ट के हिसाब से एंड सिटी विटी में चलाने के हिसाब से ये काफ़ी अच्छा है उससे। ये तो है। एंड हमने तो सिटी भी चलाना होता है, यहाँ पे कौन सा मोटो GP होनी है। इसके तो वो कंपनी से आ देना कार्बन पार्ट सारे हाँ इसलिए पैकेज के। इस वाले में and बस यही है। उधर गए हैं कभी कोस्टर रोड, ये पीछे वाली फ्यूचर वर्ल्ड के पीछे? नहीं चल रहे, वो बड़ी रोड है, बट ये है कि उधर शाम के टाइम ट्रैफिक हो जाता है और बहुत तेज़ चलाते हैं सिविक वाले भी। देख आते हैं 200 में। इसकी लुक बड़ी एग्रेसिव है। लुक इसकी मज़े की है। जी। PRNG के क्रैश गार्ड ये अच्छी है। ये लगवाए थे क्योंकि पहले तो लगे भी नहीं थे, जी। मैंने कहा एहतियात में बंदा लगवा ले, कुछ पता नहीं होता। टायर कौन सा होता? डियाब्लो तो मुझे पता है, डियाब्लो मॉडल है इसका, ये है मिशलिन का, सुपर कोर्सा लिखा हुआ है। हाँ पता नहीं ये मिशलिन का शायद। अच्छा डायल लग रहा है वैसे तो। चलो भाई लेके जाओ, मुझे नहीं पता कहाँ पे है वो जगह। अच्छा आने दे भाई। हाँ भाई उस दिन एक किसी तरह का ना मेरे साथ आके रेस लगा रहा था। अच्छा हाँ वो बर्नआउट भी साथ साथ कर रहा था। आपने रॉ साउंड की एक भी नहीं ना लगाई हुई बाइक के? फिलहाल तो नहीं लगाई। काफ़ी बहुत मज़े के निकले हैं आपको। नाइस।
लेकिन अब आवाम बहुत आई हुई है बीच में। चल ले, पहले मैं निकलता हूँ, उसके बाद तू निकल। यार बहुत लाउड साउंड है यार, मर्सिडीज की भी सैर हो गई है। ट्रैक्शन पावर कट कर रही थी, ये मेरे साथ भी बड़ा होता है। ट्रैक्शन से ये है कि सेफ्टी आ जाती है। उस दिन भी मैं यार ब्लॉग्स में इतना बोल बोल के लोग मुझे कह रहे होते हैं बोले बोले, और मैं बोल बोल के यार थक जाता हूँ, जाके पता चलता है ऑडियो ही ख़राब हो जाती है। फिर बाइक बहुत जल्दी बंद कर देते हैं। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है साथ भाई? ठीक है, हो गए? ये बस एक्सीडेंट हुआ था मेरा, तो उसकी वजह से ना दो इसकी बाजू की ना हड्डियाँ वो टूट गई, और वो सर्जरी से फिर उन्होंने ना वो वापस हुई। ओ भाई, वो बहुत बुरा एक्सीडेंट हुआ था। कैसे हुआ है? वो मैं ना वो कोस्टल रोड है ना, वहाँ से जा रहा था रात के टाइम पे ना, अंधेरा बहुत था, तो मिट्टी थी वहाँ पे, उसमें खड्डे भी बहुत बने हुए थे, तो उस पर स्लिप हुआ था। वालेकुम सलाम, क्या हाल है? ओ भाई, हमारा कुछ दिन पहले भी हुआ था ना। हाँ वो तो वो हल्का फुल्का था, लेकिन ये अभी बहुत ज़्यादा हो गया। एक्सीडेंट ही करते रहते यार। बस अब ठीक हो? अभी पहले से बहुत बेहतर है। अभी तकरीबन 15 दिन हो गए आज। भाई और आप शूट करने आए हुए थे आज? हाँ यार, भाई के साथ। माशाल्लाह। आप बाइक बहुत जल्दी बंद कर देते हैं। यहाँ पे जैसे ही रुकता है साथ ही रुकने से पहले बल्कि आपने बंद कर दिया दोनों दफ़ा। यार चलो यार, हाफिज़। जल्दी ठीक हो इंशाल्लाह। बस अभी कह रहे हैं डॉक्टर से ना, उस दिन फॉलो अप के लिए मैं गया था, तो कह रहे थे कि 3 महीने तक वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, हाँ जी, बस दुआ करिएगा। हाँ इंशाल्लाह, बस ध्यान से चलाया करो यार। वहाँ की ट्रैक्शन बहुत फंसती है वही ना। सुबह सुबह। अच्छा, बिल्कुल 5-6 जब हम मरी जा रहे होते ना, तब मैं वीडियो बना रहा होता हूँ। इस बार तो बिल्कुल खाली होता होगा ये। बिल्कुल खाली, और वो प्योर साउंड आती है बाइक की। मेरे पूरे पेज पे एक भी गाना नहीं है, सारी बाइक की साउंड। वो तो मैंने देखा है। अच्छा, और ये एक तो हवा भी ना ख़राब कर दी है यार, ये भी आ जाती है बीच में। हाँ, में आती है ना हीटेड ग्रिप्स बाइक में। हाँ, ये क्या चीज़ है? ये इसका मेन्यू। क्या? यहाँ से नीचे हाँ। आओगे तो उसके बाद ये साइड पे। कौन से मोड पे चलाते हैं आप? मैंने अपना कस्टम बनाया हुआ है। अच्छा। इसमें वो फुल सेटिंग है ना। ABS कितना है बताता हूँ। ये बनाए हुए हैं। अभी ये मैं 2 पे चलाता हूँ हमेशा। तो इसमें इंजन का है। वालेकुम अस्सलाम। कैसे साहब? अल्हम्दुलिल्लाह। कैसे मैं तो अपने बंदे ही मेरे हैं यार, जी? अपने ही बंदे मेरे हैं। एक और भाई भी वाले मिले हैं। अच्छा, हेलमेट क्यों नहीं पहना हुआ? मैंने हाँ, इस पे हेलमेट पहन के बंदा चलाएगा, अच्छा थोड़ी लगता है। यार अच्छे पे ना रहो, सेफ्टी पे रहो भाई। वैसे पड़ा हुआ है। अच्छा, ग्लासेस में बंदा कूल लगता है। हाँ, बात तो ये है। ये भी और सही है। सुनाएं, आपकी रील आई थी अभी, मैंने देखी। अच्छा, लाइक की थी, हाँ, अच्छी बात है। गन पॉइंट पे रील हाँ। लाइक करवा रहे हैं आपने। वैसे ही आपकी बाइक के ऊपर बैठ के देख सकते हैं। हाँ, देख लो यार। अच्छा, इसको उठाते कैसे हैं वो बता सकते हैं? या उठाते? जैसे इसको ही उठाते हैं वैसे, व्हीली क्या? लाइक ऐसे? हाँ सिंपल, बस हैंडल सीधा करके, बस सिंपल। तो ये टांग ज़्यादा बस उठाना R6 के इधर आने लगती वाली है टांग। इंशाल्लाह R6 आने वाली है, फिर आपके साथ राइड किया करेंगे। बस टांग थोड़ी ज़्यादा ऊपर उठाना, इधर लगे ना यार, बाकी इजी है, बैठ जाओ। वापसी में भी ज़्यादा उठाना। ये
हाँ होती है यार, बहुत ज़्यादा नहीं होती, R6 से कम होती है। R6 ना लेना, 636 लो। R6 ना लो? हाँ क्यों? वो लुक्स ही है भाई, ना लो। नहीं है उसमें? वो जो Looks ही है। YZF है, वो जो बल्कि बाइक है, वो नहीं, वो जो R6 नया मॉडल है, नया 17 के बाद वाली। वो जैसा वो 17 रिदा के बाद अख्तर वाली। पास है ना, हाँ वैसा मॉडल। वो सही है फिर भी थोड़ा। वो दूसरी वाली तो बहुत बल्कि है यार बल्कि उसमें कुछ है ही नहीं, अच्छा। खाली पावर है। मेरे ख्याल से आपके पास भी रेड कलर की वही थी यार। हाँ इसका ली थी। ये हो ना? हाँ चल तुम्हारी रहा मान रही है, तुम्हें Vlog फेमस करूँगा मैं। सारे व्लॉग्स देखे हैं आपने। अरे आप माइंड ना करें तो पिक्चर ले सकते। हाँ ले लो यार। वो दूसरा मॉडल है। हाँ ना यार, बंदा आप अपना बाइक भेज दे यार, बंदा मेरे बाइक को देख के आ रहा है। उसके बाद उनका फोकस वहाँ जाता है, वो और बड़ी चीज़ है। तुमसे दोनों का लुक ना हाँ बहुत प्यारा है। मुझे वो शेप ज़्यादा पसंद है, बड़ी एग्रेसिव शेप है। वही मैं कहूँ कि थोड़ी चेंज लग रही है, लेकिन लाइक वो लेवरी और कलर वगैरह तो सेम है। हाँ। ये मैं कहूँ मॉडल डिफरेंट है। कौन सा मॉडल है? वो वाला किस 21 21। ना लो, 66 ही लो यार, ज़्यादा अच्छा। तो और कौन सी ले सकते हैं उसी रेंज में? जिक्सर 600 जिक्सर 600। हाँ। उसकी साउंड भी ऐसी है आई थिंक। अच्छी है उसकी भी। उसकी भी साउंड अच्छी। सही है। उनका भी ऐसी प्रोजेक्ट का ही लगा हुआ। उनका ऑस्टिन आपका शायद बहुत ऐसी प्यारी project। साउंड है उसकी। आपका कौन सा? टू ब्रदर। सही है। आपकी तो मेरे ख्याल से वो स्टेज 2 है ना? हाँ 3। मैं खींचता नहीं हूँ अभी भी भाई का ट्रैक्शन इधर ही इतने पावर कट की है। अब इसी टाइम पे आते हैं इधर? वैसे काफ़ी टाइम से आप नज़र नहीं आ रहे थे ना इधर हाँ। बाइक के साथ। अभी मैं वॉश कराने निकला हूँ, वो देखी थी स्टोरीज, यहाँ पे वो R6 वाले भाई थे और वो हाँ वो जो ये रोड पे वो बर्नआउट कर रहे हाँ, थे। R6 नहीं है ना? एक कलर R6 की था बेनेली। और एक बेनेली थी वही, 20 हाँ, 600 था वो भी। मैं तो आपकी हर स्टोरी देख अच्छा बिग फैन। लाइक करते हो? लाइक वगैरह सर, व्लॉग्स भी बड़े लाइक किए थे सारे। खासकर आपका जो बेस्ट व्लॉग था ना वो दानियाल भाई के साथ, हाँ, वो था। मज़ा आया था। यार वो बहुत गंदी लीनिंग थी उनकी, जी बहुत गंदी लीनिंग थी उनकी। उन्होंने उस दिन एग्जॉस्ट भी चेंज किया था, टला लगाया था, बड़ी ऊंची साउंड थी उस बाइक की। वो साथ जो प्राइडर में घूम रहे थे वो कौन थे? हाँ वो दोस्त था मेरा। बाकी बहुत प्यारी मशीन है यार, BMW। नहीं में M1000 है किसी के पास? क्या है कुछ M1000? एम पैकेज, ये M है? एम पैकेज है, कौन सी? एम पैकेज S1K में ही एम पैकेज आता है। मैंने ब्लैक कलर की भी देखी। दो कलर्स नहीं आते दोनों के साउंड में डिफरेंस है कोई? हाँ, यार वो साउंड, exhaust हाँ की वजह से ही होता है। एग्जॉस्ट डिफरेंट है, बाकी भी डिफरेंट है बाकी यार। वैसे अगर स्टॉक में हो तो सेम है। नहीं यार सेम तो नहीं है, डिफरेंट है, इसका ज़्यादा ऊंचा साउंड है। कितना बजट है आपका? मेरे भाई ने लेनी है, मैं तो नहीं ले सकता अभी, तो मैं अंडर एज हूँ अभी। 30 लाख तक है। तो भाई की हाइट क्या है? भाई की हाइट आप जितनी है कि आपसे ज़्यादा है? मुझसे तो ज़्यादा ही है। आई थिंक 6'1". 6'1" है तो यामा ले सकते हैं, यामा R6। क्योंकि यामा जो है ना वो हाइटेड लोगों के लिए है। आपके पाँव नीचे नहीं लगेंगे। इसमें तो लग रहा है, ये तो है थोड़ी सी नीचे। BM नीचे है, सुजुकी नीचे है, एंड कावासाकी नीचे है। सही। लेकिन यामा का जो सी न्यू शेप है वो आपके बजट में नहीं है। फिर आप राइड करेंगे? हाँ यार चलिए, निकलते ठीक है। हैं, अल्लाह हाफिज़। ठीक है फिर मिलते हैं बाद। हाँ इंशाल्लाह। ये दानियाल के साथ आपने भी की है, दानियाल उसके बाद हम लोगों के साथ आ गया, तो हम लोगों के साथ हाँ काफ़ी वो तो जाते थे हमारी। तो अब तो उसने बाइक बेच दी अपना। जी 2 घंटे हो गए, कोई सीधा रात नहीं भरा, कभी इधर से रोड पे। मैंने उधर सुहाग कैंप पे रास्ता बंद था ना, ऐसा आना था कचहरी पे। कितनी इधर हमारा कंपनी लगी है अडियाला रोड पे गोरखपुर, है ना। उस पुल का तो पता है जिधर से पानी लगता है, जो एक बार बाहर निकल जाओ लिंक रोड छोटा सा आता है आगे गोल शरीफ है वाला। पता नहीं क्या मसला है, बड़ी मुश्किल से निकला हूँ। हर जगह से रोड आज यही मसला है। लाहौर से बड़ा होकर से 14 दिन है लाहौर से आ रहा। ना जी भाई
इतना गजब बहुत गंदा सीन है जी। पता नहीं यहाँ पे क्यों बंद किया हुआ है, यहाँ पे तो कुछ है ही नहीं फिलहाल। उधर मरी बन गया हुआ है, उधर कोई टीपी वाला है किसी है वो निकले मारदार डोर में से ज्यादा है पूरा अफगानिस्तान पे पुरसुरा को हमला किया ये इसी वजह से ही किया है ना जी साहब। फिजाई ने बड़ा तबाही किया, कोई दो फिजाई गिराया उधर हमारे नेट बंद किया ताकि पता नहीं बिल्कुल ये कसम से बहुत गंदा है। यहाँ पे अभी आए भी नहीं है TLP वाले, यहाँ पे फजूल में बंद किया हुआ है। साथ भी लगाओ इनके साथ भाई, इनके साथ इनके साथ यार ये बहुत आगे की चीज़ है ये इनसे ही नहीं पकड़े जाते। बहुत साइलेंट साउंड थी। नाइस सेट हो गया साथ भी।
आपने तो बहुत अच्छी वीडियो की थी। अभी तो सीखने के फेस में है भाई। अच्छा, एक जो आपने भगाने वाला इफेक्ट किया है वो नीचे वाली रोड पे, वो बड़े मज़े का है इसमें। वो जो आपने रेस दी है एकदम से ज़्यादा, तो एक तो इसकी कोई ट्रिक होती है ना पटाखे निकालने की। उसका लले यही है कि एक तो खुद निकाल लेता है, ना निकाले ना तो बस इतना सा दे दो, अच्छा, ठीक है। ज़्यादा किया ना उसके बाद नीचे आके हल्का सा बिल्कुल मामूली सा आगे किया तो खुद ही निकाल मैं जब बाइक लेने गया था ना, यहाँ तक तो फ्लेम्स नहीं करे हुए, ये यहाँ तक घर में एक दफ़ा भी नहीं निकले। वही टेक्निक थी इसकी। मेरा एक और दोस्त है ना, उन्होंने किया तब भी निकले, मेरे से नहीं निकलते। यही है ना, यूँ जैसे तुम सेकंड में हो ना, सेकंड में पुल दिया है तुमने, अच्छा, ठीक है, पुल ख़त्म किए, फुल नीचे नहीं लेके आना, ठीक है, हाथ में बिल्कुल ये इतना अच्छा। से, उससे बाइक आपका तेज़ भी नहीं होगा, आप आहिस्ते भी होते जाओगे, एंड पीछे फटफट निकलता जाएगा। वो तो मैं करता हूँ थोड़े थोड़े। मेरे भाई को दिल था SC के CRT पे, वो कह रहा था उसका फुल सिस्टम लगाते हैं। कौन सा? SC का CRT। SC के तो भाई बहुत मज़े के हैं, सही है। लेकिन यहाँ पे असल में सीन ये है कि बहुत मुश्किलों से आपको अच्छा मिलता है, आपको मंगवाना ही होता है। अच्छा, यहाँ से मुश्किल ही है भाई, कोई मंगवा दे या खुद मंगवा लो तो ही कोई फिल्म, यहाँ से मुश्किल ही है मिले। मैंने अपने बाइक पे सब कुछ मंगवाया था, उसने तो खाली अगली लाइट चेंज की, मैंने बैक लाइट भी चेंज की हुई है TST की, वो बहुत मज़े की लाइट है। अभी तो नेट नहीं है, मैं तुम्हें दिखाऊंगा बाद में। टेल लाइट, हेड लाइट, उसके मैंने विंग्स मंगवाए थे, विंग्स तो उसमें फिट नहीं आए थे, अच्छा, लेकिन जितना हो सकता था मैंने किया था। मैंने नोट किया भाई ये सही है, देखें अभी शाम में कितनी खप है, कितने बंदे वो देखे कोई कहाँ से निकल के आ गया। पुल देना तब तो जब आपके सामने कोई है ही नहीं, एंड आपको पता है कोई आ भी नहीं सकता, क्योंकि जाएगा तो ये यूँ, सही ठीक है, बात है। सो टप गया, ये टप गया, ABS भी है, सब कुछ भी है, लेकिन रोड की हालत देखो कितनी गंदी है, ठीक है। ABS एक्टिव होगा, आहिस्ता बहुत आहिस्ता होता है भाई, भाई। आहिस्ता ये तो नहीं आपने एकदम ABS लगाई हाँ। है, बिल्कुल स्टॉप पे आ गया, सुकून से आहिस्ता आहिस्ता आएगा। मेरे भाई के दोस्त हैं, उन्होंने इसी तरह RS तैयार की हुई है प्रॉपर। अच्छा, जी, मैंने अभी बेची है अपनी कुछ टाइम पहले। अच्छा, आपका तो वो डाला है ना, मैंने देखी है आपकी दूसरी। डाला नहीं, ये भी थी, ये मैंने बेच के अभी वो ले ली है, C ले ली है।